आज मैं आपको सुनाऊंगा कि स्पेस की आवाज कैसी होती है। लेकिन सबसे पहले तो ये जान लो कि स्पेस में कोई आवाज ही नहीं होती, क्योंकि अंतरिक्ष में ज्यादातर वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड वेव्स ट्रेवल नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी हमारे साइंटिस्टों ने थोड़ा जुगाड़ मचा के स्पेस में दूसरे प्लेनेट्स की आवाजों को सुनने लायक बना दिया है। तो चलिए सुनते हैं।